अस्सलाम वालेकुम सर। ये देख लें सर जी, ये इसकी की कैप्स मैंने उतारे हुए हैं। तो ये मैं आपके सामने वीडियो बना रहा हूँ, सेम यही चीज़ आपको मिलेगी। इसमें ये सारी मैकेनिकल कीज़ हैं। ये देखें, आपको मैं वीडियो में दिखा भी देता हूँ सारी टाइप करके आपके सामने। ठीक है, हर की इसकी मैकेनिकल है। ये की कैप्स मैंने इसके उतारे हुए हैं, ये देखें। तो बेफिक्र होकर आप ऑर्डर कर सकते हैं, सेम यही चीज़ आपको मिलेगी। ये देखें। ठीक है सर जी, ओके, बहुत शुक्रिया, थैंक यू।